हेलो हाय फ्रेंड, आप लोग देख सकते हो तो बिल्लियों को ऐसे नहलाया जाता है, बड़ी मोहब्बत से ये लोग नहाते हैं। और जो इसको ब्रश मार रहा है, इसका जो डैमेज बाल रहेगा वो निकल जाएगा। इसका नाम है लोकी। हाँ, इसका नाम है सलमान ग्रोमर। और बहुत मोहब्बत से इसको नहलाता है। पप्पी मांग रहा है, ग्रोमर की पप्पी दे दो, बोले नहीं पहले मैं वो काम पूरा कर। तो शैम्पू है, बहुत महंगा इसका शैम्पू आता है। इसका टॉवल है, इसे ऊपर इसको लेटा के आराम से उसको ब्लोवर मारने का स्टाइल। और ये ग्रोमर है, सॉरी कैमरामैन।